जा रहे हो? पंडियाले पंडिया हम जा रहे हैं हाइकिंग पे पानी भरने के लिए। हाइकिंग पे पानी भरने के लिए। वाओ, देखो सीधी सीधी रोड है, नीचे पत्थर है, सारी कच्ची रोड। चलो चलो मूसा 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 रोड में जाने अली से बात करिए, बहुत आज हम लोग कंटी में आए हैं, उल्टी वाले कच्चे रोड। ओके, तुम क्या कर रहे हो? बस ये थोड़ा बहुत रोड कच्चा लगे, बाकी तकरीबन पक्का ही, बाकी सारा पक्का कर दिया। वाओ, कितना अच्छा व्यू है ना। व्यू अच्छा है बहुत ज्यादा इधर। कच्ची रोड है। कच्ची रोड तुम्हें मजा आता है गाँव में? खास नहीं, खास हम लोग बारिश हुई, अभी भी बारिश होकर रुकी, हम लोग जा रहे हैं। हाँ, लेकिन व्यू भी तो कितना प्यारा है। व्यू तो बहुत प्यारा है इधर का, इधर का व्यू बहुत प्यारा है। ये दरमियान वाला है। तुम काफी अच्छी लग रही हो आज। हाँ तो व्यू प्यारा है। ओह, बड़ी तारीफ करते हैं। बहुत मजा आता है। हम लोग चल चल के थक गए। गाइस, अब हम लोग को भागना पड़ेगा। वो देखिए कितना बड़े बड़े पहाड़ है। वाओ, वाला घोड़ा है, इसके पीछे वाला कुटलिया है। और सुनाओ, क्या हालत है? क्या हालत है? तो राव को उधर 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 मुझे ब्लॉग बनाने में साथ में। और चल रहा हूँ। चलो चलो यार, तुम मेरे साथ चलो। थक गया। थोड़ी बार नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद भी जाना है ना, वापस आएंगे। ओह वाओ, तुम्हें हाइकिंग करना अच्छा लगता है मूसा? अरे चल चल के थक जाता है हाइकिंग में। लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगता है हाइकिंग करना। हाँ मुझे भी अच्छा है। थोड़ा आगे तो थोड़ा अच्छे से, थोड़ा आगे। अली को पीछे करो, अली गिरेगा। अली इस साइड। हाँ, इस तरह। चलो अब थोड़ा तेज से चलो, थोड़ा तेज चलो। बुढ़े अली गिर। ये मैंने हमारे साथ यहाँ से नीचे अली चलो। कितना ज्यादा व्यू है, देखिए फ्रेंड्स। यहाँ से नीचे देखिए आप लोग, बस खाइए घर जाते देखिए। बना रही हूँ, देखें कितनी अच्छी व्यू। थोड़ी देर आगे से नहीं, फिर वो रुक जाता है, फिर पावर डायरेक्टर से जोड़ना में मुश्किल होती है। फिर आपको पता है, हम लोग पूरा व्लॉग ऐसे का वैसे शेयर करते हैं, वैसे का वैसे ही। फिर में कोई शूटिंग वगैरह नहीं करते इस तरह। घना जंगल, ना कोई स्क्रिप्ट, ना कोई चीज, बस व्लॉग बनाना स्टार्ट किया। हाँ भी व्लॉग बन गया। हम लोग कुछ भी बोलते रहते हैं। अपन में से फेंक दे रहते हैं। अच्छा और कितने दुकान हम क्रॉस कर चुके हैं। इधर से ऊपर चढ़ना बहुत मुश्किल है, बहुत लंबा रास्ता है ये। हाँ, जंगल फ्रेंड्स, देखिए जंगल। हाँ दिख रहा है सबको जंगल है गाइस। और मैं बाइक के आवाज पर बैठ गया। चलो चलो तेज चलो यार। मूसा वेट, मूसा मूसा वेट, मूसा वेट। थोड़ी देर चलो बैठ जाते हैं थोड़ी देर। मैं जा रहा हूँ दादा के पास। ओके, अगर तुम चलेगा मैं शूटिंग किसकी करूंगी? मेरी अपनी गाड़ी। ब्लॉग बनाना बाद में वो करूंगा। यार मैं आ गया। मूसा वेट, मूसा तो भाग गया फ्रेंड्स। अच्छा फ्रेंड्स, तो घने जंगल में आ गए। वाओ, मैंने देखने लगा ये रास्ता पूरा रहा हूँ। पूरा गाँव जंगल ही तो है। तो मैंने फ्रेंड्स को नहीं बताया क्या? अब कटरा कटरा बारिश भी स्टार्ट। ओह नो, अब तो हम लोग गीले किसी दस्त के ऊपर चढ़ जाएंगे। मूसा 4 मिनट का लॉग हो गया, अभी हम पहुंचे नहीं। मैं स्टॉप करी फ्रेंड्स, आगे जाके आपसे मिलते हैं। बाय बाय बाय। आगे जाके अच्छा अच्छा अच्छा, जहाँ पर व्यू आएगा वहाँ पर। अब स्टॉप कर दो फ्रेंड्स। चल चल के पक्की रोड आ गई है, कच्ची रोड रह गई है। ये देख सकते हैं घना जंगल, एकदम गुप्त जंगल। पता है हमारे गांव में ना एनिमल्स भी होते हैं। दिखाओ, हमारे गांव में ना एनिमल्स भी होते हैं, बहुत ज्यादा जंगली सांप, चीता, स्नेक होते हैं, लेपर्ड्स, और ये बिल्लियों के जैसे किसमें नहीं होती। अली गिरोगे आप? अली रुको यार, आगे रास्ता खराब क्यों?
में और स्नेप्स और वो भी होता है, गीदड़ होते हैं। वो बहुत गंदा जानवर है, मैं उसका नाम नहीं लेता। पिग भी होता है। पिग भी होता है। ये रात में सारी खेते खा जाता है वो पिग। हाँ हमारा नाम नहीं लेना, बड़ा गंदा जानवर है। वेट अली अली हेलो गाइस करो ना। हेलो गाइस, हेलो गाइस, और हम लोग आ गए कच्चे रोड है। कच्चे पक्का रोड। पूरी रोड इस टाइम पक्की हो रही है। क्या व्यू है फ्रेंड्स, आगा वाओ गाइस हम लोग जा रहे हैं यार, नारा भाई जा रहे हैं। मूसा ने रुको, गिरोगे। ओ मम्मा अगर तो दूर दूर तक कोई नाम निशान नहीं है। आ रही मम्मा। मूसा वेट, अली वो पकड़ो। मूसा अली गिरेगा। मैं खुद नहीं रुक रहा। नारे आ गए, नारे आ गए। इतने मेहनत और मुशक्कत के बाद हम नाड़े पहुंच। नाड़े नाड़ा हाय नाड़ा। चलो जाके पानी लेते हैं, थोड़ा मुंह हाथ धोते हैं। मजा आएगा। यहाँ से ऊपर जाना है मुझसे। चलो सारे ऊपर। ऊपर की तो मुझे जाना बहुत शौक है। चलो दूर चलें। चलो फर्स्ट मूसा कहाँ जा रहा है? ये रास्ता ही खराब है। मूसा पानी गया है, देखो गीला है सब कुछ। हाँ सब कुछ गीला है। क्योंकि नाड़ा है ना। नाड़ा से ही होता है भाई। ये वो दूसरा था। वाओ मूसा बच गए। जंगली रास्ता। कहाँ भाई? नाड़ा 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 की तरफ भाई, कोई तो मुझे बता दे। मूसा वेट। ये किसका कूलर है दादा? वाओ फ्रेंड्स ये नाड़ा है, देख सकते हैं आप। स्टार्ट हमारा गाँव। मम्मा बोतलें किसके पास है? मैंने बोतलें निकाला, बड़ा चलो। वाह मूसा नाड़ा ठकना। ओह ठकना। ढकना मुझे दे दो। बोतला के ढकने आलिया, बोतला बाहर आ गई कपड़े से। मैं नाड़ा भर रहा हूँ। मैं पानी भर रहा हूँ। अच्छा पानी भर रहा हूँ। जंगली ये सुनो बताऊँ किसकी जगह मेरे सके दांत। मूसा देखो नाड़ा ही है भाई, ये नाड़ा ही है। यहाँ से पानी भर नाड़ा से पानी भर नाड़ा का पानी भर रहा हूँ। वाह दिखाओ। क्या ठंडा पानी है। असली ठंडा तो होता है, हमारे फ्रिज में जो होता है वो ठंडा नहीं होता। पकड़े एक और बोतल दे। अली उसके बीच से नहीं करने लगा। वाओ नाड़ा पे पानी। वाओ खोड़ियों की तरह पानी जाता है इससे। पानी पर आ जाएगा, कपड़े सारे गीले आ जाएंगे यार। ये लो घना जंगल। ले मम्मा, मुझे भी एक और बोतल। अली नहीं दे रहा भाई, नहीं दे रहा। मेरे पाँव मैंने मुँह मूसा धक्का क्यों दे रहा हो? नाड़ा, नाड़े से हम लोग हो गए आगे। पानी नाड़े का पानी एक बहुत है। मेरा बेटा है ना, मेरी बात सुनता है। चलो बात चलो निकलो भी। ऐसा तो करूँगा। अब फ्रेंड्स हम वापस जा रहे हैं। अगर आपको हमारा ये ब्लॉग पसंद आया है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हम वैसे ही वापस जा रहे हैं, उसी रास्ते से जा रहे हैं, इसलिए हम आपको पूरा ब्लॉग नहीं दिखा रहे। बाय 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 बाय। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।